मेरा इस वीडियो का टॉपिक है रेफ्रिजरेटर कंप्रेसर साउंड प्रॉब्लम। क्या आपके फ्रिज का कंप्रेसर से भी आवाज आ रहा है? तो आपके फ्रिज में ऐसे क्या प्रॉब्लम है, क्या उसको आप ठीक कर सकते हो या फिर नहीं, इस वीडियो में बताऊंगा। काफी सिंपल और बिल्कुल आसान इंफॉर्मेशन। चलिए फ्रिज के पीछे चलकर हम कंप्रेसर के पास चलकर दिखाते हैं कि आखिर आवाज आता है तो किस कारण से आता है। इस वीडियो में बताता हूं कि फ्रिज की कंप्रेसर के आवाज आने का क्या क्या कारण होते हैं। पहला, ये जो टांग देख पा रहे हैं, यहाँ पर रबड़ से बैठा हुआ है। फ्रिज के कंप्रेसर में अगर रबड़ नहीं लगा है या फिर काफ़ी ज़्यादा घिस गया है या फिर इस तरीके से हिलाने से कंप्रेसर ज़्यादा वहाँ पर ढीला है, तो फ्रिज जब स्टार्ट होता है तो कंप्रेसर चलता है तो उसके जो वाइब्रेशन होता है बॉडी के साथ में इस तरीके से हिलने से उसकी साउंड बढ़ जाता है। तो उसको आप ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर जो उसकी रबड़ है उसको अच्छे से पैकिंग दे सकते हैं रबड़ वगैरह लगाकर, जिससे कंप्रेसर बिल्कुल फिक्स बैठ जाए और ज़्यादा नहीं हिले तो साउंड कम हो जाएगा। लेकिन जब देखते हैं कि फ्रिज को स्टार्ट करते ही कंप्रेसर घड़घड़ घड़घड़ या फिर एकदम वाइब्रेशन की साउंड आता है, वो इस कंप्रेसर के अंदर मोटर के ऊपर कुछ पिस्टन पार्ट बैठे होते हैं, वहाँ से खराबी या फिर लूज होने के कारण से जब कंप्रेसर चलता है तो बहुत ज़्यादा वो इस तरीके से घड़घड़ घड़घड़ हिलता है और उसके बाद 1 मिनट में ही शांत होकर ठीक से चलने लगता है। ये जो प्रॉब्लम है कंप्रेसर के अंदर का प्रॉब्लम है, इसको ठीक नहीं कर सकते हैं। तो जब तक आपके फ्रिज की कंप्रेसर चलता है तब तक आप अपने फ्रिज की कंप्रेसर को यूज़ करें। जब खराब हो जाए तो वैसे ही चेंज कराना पड़ेगा। तो एक आवाज़ इसके रबड़ के होते हैं जो कि लूज होने के कारण होता है, जिसको आप ठीक कर सकते हो। दूसरा आवाज़ कंप्रेसर के अंदर का मोटर के पिस्टन में लूज वगैरह होने का होता है, जिसको ठीक नहीं कर सकते हो। तो जब तक आपके फ्रिज का कंप्रेसर चलता है तब तक चलाएं, खराब होगा तो वैसे भी चेंज करने की ज़रूरत पड़ेगा। मैंने इस वीडियो में फ्रिज की कंप्रेसर से आने की 2 कारण बताए हैं आवाज़, जिसमें पहला आप ठीक कर सकते हो, दूसरे आवाज़ को ठीक नहीं कर सकते हो। वीडियो से जानकारी मिली तो लाइक शेयर कीजिएगा। फिर से लाएंगे हम नई जानकारी के साथ नए वीडियो।